नमस्कार, मैं हूं आभा और आप देख रहे हैं गंगाजल न्यूज। आज खबरों की शुरुआत मौसम से। सुबह दिन की शुरुआत धुंध से हुई। सुबह 5-6 बजे जब लोग सोकर उठे और बाहर निकले तो देखा कि चारों ओर गहरी धुंध छाई हुई थी। गली मोहल्लों में धुंध का असर कम दिखाई दे रहा था, लेकिन शहर से बाहर नेशनल हाईवे 11 पर और खेतों में धुंध का अधिक असर नजर आ रहा था। धुंध के कारण थोड़ी दूर पर ही कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। करीब 8 बजे बाद धुंध छटने लगी, जिससे मौसम कुछ साफ हुआ। इस दौरान ठंडी तेज हवा भी चलती रही, जिससे ठंड का प्रभाव बढ़ा और लोग सर्दी से बचने के लिए स्वेटर व अन्य गर्म ऊनी कपड़े पहनकर बाहर निकले। दिन भर धूप के उपरांत भी सर्द हवा के कारण ठंड का असर बना रहा। दीपावली पर हालांकि कुछ ठंडक हो गई थी, लेकिन सर्दी का असर आज पूरी तरह से नजर आया और ये एहसास हो गया कि अब मौसम बदल चुका है और सर्दी आ चुकी है। बदलते हुए मौसम का असर आमजन के स्वास्थ्य पर भी पड़ रहा है। सरकारी अस्पताल में खांसी और वायरल बुखार के मरीजों की संख्या में 20 से 25% तक बढ़ोतरी हुई है। इसमें बुजुर्ग व बच्चे ज्यादा हैं। अस्पताल में आने वाला प्रत्येक चौथा मरीज सर्दी, जुकाम और गले में दर्द और सांस लेने में तकलीफ का है। डॉक्टर से इसका मुख्य कारण शहर के मौसम में अचानक बढ़ती ठंड को मान रहे हैं। वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर सतीश पुरोहित से जब इस संबंध में बातचीत की गई तो उन्होंने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए जो उपाय किए जा रहे हैं, जैसे कि मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करना, वहीं अब सर्दी आ गई है, इसलिए ज़रूरी है कि ठंड में एकदम घर से बाहर नहीं निकलें और जब भी बाहर निकलें सिर व कान आदि ढक कर निकलें। गर्म पानी का सेवन करें और गर्म पानी के गरारे करें। बुजुर्ग और बच्चे विशेष ध्यान रखें। अगर आप भी डॉक्टर्स की सलाह का पालन करते रहेंगे तो सर्दी की पकड़ में आने से बचे रहेंगे। और अब रुक करते हैं दूसरे समाचारों की ओर। फलौदी नगर पालिका द्वारा चलाए जा रहे नो मास्क नो एंट्री कोरोना जागृति अभियान के तहत कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए मंगलवार को पालिका अध्यक्ष पन्नालाल व्यास और ईओ अनिल कुमार बिश्नोई के नेतृत्व में रैली निकाली गई और मास्क व पैम्पलेट बांटे गए। जन जागृति रैली पालिका कार्यालय से बिजली घर चौराहा, स्टेशन रोड, रेलवे स्टेशन, पुराना बस स्टैंड तक निकाली गई। पालिका अधिकारियों और कर्मचारियों तथा जनप्रतिनिधियों ने पैदल चलते हुए राहगीरों को 735 मास्क और पैम्पलेट वितरित किए और दरवाजों पर नो मास्क नो एंट्री के स्टिकर चिपकाए। जागरूकता रैली में ईओ अनिल कुमार बिश्नोई के अलावा सुरेश व्यास नूनसा, पार्षद कुंज बिहारी बोहरा, गोपाल सिंह, दीनदयाल जोशी, सत्यनारायण गुचिया, कैलाश सुथार, घिसूलाल चौरडिया व छोटूलाल जिनकर आदि उपस्थित थे। इनके अलावा गणमान्य जन अशोक थानवी, अजय व्यास, हरिशंकर, दिनेश शर्मा, पालिका कर्मचारी अशोक छंगानी, ओम प्रकाश व्यास, प्रेम गुचिया, मनोज व्यास, शिव कुमार थानवी, झूमरलाल, मनोहर विनोद, रमेश देवपुरी, स्वरूप प्रजापत, नंदकिशोर शर्मा, संपत, संजय शर्मा व संतोष की टीम शामिल थी। भर्गुवंशीय देशांतरी ब्राह्मण समाज की बगेची में भार्गव समाज ने सुशील भार्गव को प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा ओबीसी प्रकोष्ठ का प्रदेश संयोजक नियुक्त किए जाने पर सम्मान समारोह का आयोजन किया और भार्गव का माल्यार्पण कर कांग्रेस संगठन का आभार जताया। इस अवसर पर देव प्रकाश भार्गव, आईबक्स भार्गव, पुखराज भार्गव, जगदीश धर्मचंद, बंशीलाल, मांगीलाल, पार्षद प्रदीप भार्गव, राजेंद्र, पुंजराज, भूपेंद्र, इग्याराम, भंवरलाल, हीरालाल, नेमीचंद, किशोर आदि उपस्थित थे। सुशील भार्गव ने आभार जताया और पद की गरिमा व कर्तव्यों को निष्ठापूर्वक निर्वाह करने का संकल्प लिया। राजस्थान के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के कैबिनेट मंत्री मास्टर भंवरलाल मेघवाल के निधन पर गणमान्य नागरिकों ने गहरा दुख व्यक्त करते हुए इसे राज्य के लिए अपूरणीय क्षति बताया। आयकर विभाग के पूर्व चीफ कमिश्नर के.आर. मेघवाल, राजस्थान मेघवाल परिषद जोधपुर के जिलाध्यक्ष सोहन लाल लखानी, महासचिव सुभाष राठौड़, एडवोकेट गोवर्धन जयपाल, अशोक कुमार मेघवाल, मुरलीधर कटारिया, गंगाराम चौहान, सृजन राम जयपाल, चंद्रशेखर कन्नौजिया, दुर्गाराम बिरठ, चंदन कुमार मेघवाल, भैराराम मकवाना आदि ने गहरा दुख व्यक्त करते हुए कहा कि स्वर्गीय मास्टर भंवरलाल मेघवाल अपने जीवन काल में सदैव आमजन के प्रति समर्पित रहे। रूम टू रीड ट्रस्ट की ओर से चलाए जा रहे बालिका शिक्षा अभियान के तहत राजस्थान के अजमेर, फलौदी और लोहावट में एक अभिनव उपक्रम चलाया जा रहा है। ऐसा मनीषा गौतम ने बताया कि यहाँ पिता अपनी बेटी के पढ़े लिखे आत्मनिर्भर भविष्य का सिर्फ सपना ही नहीं देख रहे हैं, बल्कि उस सपने को अलग अलग माध्यमों से अभिव्यक्त कर बाकी अभिभावकों के लिए भी प्रेरणा स्रोत बन रहे हैं। प्रख्यात समाज सेविका, गांधीवादी चिंतक, सर्वोदय कार्यकर्ता व ग्राविस की संस्थापक श्रीमती शशि त्यागी का आकस्मिक निधन हो गया है। त्यागी कुछ दिनों से बीमार चल रही थी। त्यागी के निधन से जिले भर में शोक की लहर छाई हुई है। उनके द्वारा स्थापित संस्था ग्राविस थार मरुस्थल के विकास में सक्रिय रूप से कार्य कर रही है।
ग्राविस के निदेशक डॉक्टर प्रकाश त्यागी, वसुंधरा त्यागी, विनोद कुमार त्यागी, रोशन लाल, राजेंद्र कुमार, रामावतार, सुधा बहन, गायत्री सहित ग्राविस के कार्मिकों ने त्यागी के निधन पर शोक व्यक्त किया है। गंगाजल न्यूज के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और अगर अभी तक आपने गंगाजल न्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहें।